हेलो एवरीवन, आई एम सुरभि फ्रॉम आदिशमा इंजीनियर्स। अभी हम एक इंडस्ट्रियल एग्जीबिशन में हैं जो हो रहा है सेक्टर 17 परेड ग्राउंड चंडीगढ़। ये एग्जीबिशन लेटेस्ट इंडस्ट्रियल टेक्नोलॉजीज और सॉल्यूशन को शोकेस करने के लिए है, स्पेशली इंडस्ट्री ऑनर्स, HVAC मैनेजर्स और कंसल्टेंट्स के लिए। यहाँ हम अपने प्रोडक्ट शो कर रहे हैं YCWE वाटर कूल्ड स्क्रॉल चिलर एंड YMAE एयर टू वाटर इन्वर्टर स्क्रॉल चिलर। आप हमें स्टॉल नंबर A31 पर देख सकते हैं। थैंक यू।